देखिए अंडों के बीचों बीच में हम एक सिंगल ही कट लगाते हैं। बहुत से लोग 2 कट लगाते हैं, 2 कट लगाने की इतनी ज़रूरत नहीं है। कट सिर्फ आपको उतना ही लंबा लगाना है जितना उसमें से अंडा बाहर आ सके। सेंटर में एक कट लगाने के बाद फिर एक अंडे को दूसरी तरफ खिसका लिया जाता है। कट गया दबा के निकलना है। दबाओ। ये देखिए इसके ऊपर एक एपिडर्मिस की स्किन हो रही है, पहले इसको पीछे करेंगे। एपिडर्मिस की स्किन पहले पीछे होगी, उसको स्किन को काट देंगे कि वो अंदर रहनी चाहिए। इसको हमने पूरा खींच देंगे बाहर, अब पूरा बाहर आ जाएगा। पहला एक अंडा